अभी हम लोग कीबोर्ड कैसे क्लीन करना है उसके बारे में जानेंगे। कीबोर्ड को क्लीन करने के लिए पहले आप ब्रश यूज़ करें और इसको इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं ताकि इसके अंदर में डस्ट और जो कुछ पार्टिकल्स अंदर गया रहेगा तो साफ हो जाएगा। इसके बाद में आप इसे नीचे कर लें, नीचे करके इसको आप ऐसे तो यहाँ के अंदर में जो डस्ट और कुछ पिंस अंदर गए रहेंगे तो ये बाहर आ जाएंगे। तो इस तरह से इसके डस्ट आप रिमूव कर सकते हैं। अगर कोई पर्टिकुलर की प्रेस करने से नहीं आता है, स्क्रीन पे नहीं दिखाता है, तो फॉर एग्ज़ाम्पल आपका D, G, H ऐसे 3 कीज नहीं चल रहे हैं, तो आपको ये पर्टिकुलर की को माइनस स्क्रू ड्राइवर से आप उसे रिमूव कर लें। इसको हल्का सा उसे ऊपर की तरफ पुश करेंगे तो ये खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका ये है सेल है। तो इसके अंदर में आप इसे थोड़ा क्लीन कर लें अच्छे से, और ये क्लीन करने के बाद आप इस कीज़ को वापस बिठा लें। बिठाने के बाद अब कीबोर्ड को आप अगर कनेक्ट करके देखेंगे तो ये की डिटेक्ट करने लगेगा। इस तरह से आप कीबोर्ड को क्लीन कर सकते हैं।